रामा देहि आशीष जोहारि सब गावहि गुण गण गा। तब दुर्भूषर सहित ग्रह गवन कीन नर नाथ। लखन श्री रामचंद्र की जय। सब जोहार बंदन करके आशीष देते हैं और गुण समूहों की कथा गाते हैं। तब गुरु और ब्राह्मणों सहित राजा दशरथ जी ने महल में गमन किया। जो वशिष्ठ अनुशासन दीन्हि लोक वेद विधि सादर कीन्हि। भूसुर भीर देख सब रानी सादर उठी भाग्य बढ़ जानी। वशिष्ठ जी ने जो आज्ञा दी उसे लोक और वेद की विधि के अनुसार राजा ने आदर पूर्वक किया। ब्राह्मणों की भीड़ देखकर अपना बड़ा भाग जानकर सब रानियां आदर के साथ उठीं। पाए पखार सकल अनमाए पूज भली विधि भूप जमाए। आदर दान प्रेम परिपोषे देत आशीष चले मन तोषे। चरण धोकर उन्होंने सबको स्नान कराया और राजा ने भली भांति पूजन करके उन्हें भोजन कराया। आदर दान और प्रेम से पुष्ट हुए वे संतुष्ट मन से आशीर्वाद देते हुए चले। बहुविधि कीन गाधि सुत पूजा नाथ मोह समधन्य न दूजा। कीन प्रशंसा भूपति भूरी रान सहित लीन पग धूरी। राजा ने गाधिपुत्र विश्वामित्र जी की बहुत तरह से पूजा की और कहा, हे नाथ, मेरे समान धन्य दूसरा कोई नहीं है। राजा ने उनकी बहुत प्रशंसा की और रानियों सहित उनकी चरण धूलि को ग्रहण किया। भीतर भवन दीन बर बासु मन जोगवत रह नृप निवासु। पूजे गुरुपद कमल बहुरी कीन विनय और प्रीत न तोरी। उन्हें महल के भीतर ठहरने की उत्तम स्थान व्यवस्था कर दी जिसमें राजा और सब निवास उनका मन जोहता रहे। फिर राजा ने गुरु वशिष्ठ जी के चरण कमलों की पूजा की और विनती की। उनके हृदय में कम प्रीति न थी। बंधुन समेत कुमार सब रानिन सहित महीस। पुनि पुनि बंदत गुरु चरण दीत आशीष मुनीस। लखन श्री रामचंद्र की जय। बहुओं सहित सब राजकुमार और सब रानियों समेत राजा बार बार गुरु जी के चरणों की वंदना करते हैं और मुनीश्वर आशीर्वाद देते हैं। विनय कीन और अति अनुरागे सुत संपदा राखी सब आंगे। नेगु मांगे मुनि नायक लीन्हा आशीर्वाद बहुत विधि दीन्हा। राजा ने अत्यंत प्रेम पूर्ण हृदय से पुत्रों को और सारी संपत्तियों को सामने रख करके विनती की, परंतु मुनिराज ने केवल अपना नेग मांग लिया और बहुत तरह से आशीर्वाद दिया। और धारी राम ही समेता हरस कीन गुरु गवन निकेता। विप्र बधु सब भूप बुलाए चैल चारु भूषण पहिराए। फिर सीता जी सहित श्री रामचंद्र जी को हृदय में रखकर गुरु वशिष्ठ जी हर्षित होकर अपने स्थान को गए। राजा ने सब ब्राह्मणों की स्त्रियों को बुलवाया और उन्हें सुंदर वस्त्र तथा आभूषण पहनाए। बहुरी बुलाए सुआसिन लीन्हि रुचि विचार पहिरावनि दीन्हि। नेंगी नेंग जोग सब लेहि रुचिर अनुरूप भूम मनि देहि। फिर सब सुवासिनियों को बुलवा लिया और उनकी रुचि समझकर उन्हें पहिरावनी दी। नेंगी लोग सब अपना अपना नेंग जोग लेते और राजाओं को शिरोमणि दशरथ जी उनकी इच्छा के अनुसार देते। प्रिय पाहुने पूज्य जे जाने भूपति भली भांति सन्माने। देव देखे रघुबीर विवाहो बरसि प्रसून प्रशंसहि छाहू। जिन मेहमानों को प्रिय और पूजनीय जाना उनका राजा ने भली भांति सम्मान किया। देवगण मन श्री रघुनाथ जी का विवाह देखकर उत्सव की प्रशंसा करके फूल बरसाते हुए
चली निशान बजाए सुर, निज निज पुर सुख पाए। कहत परस पर राम जसो, प्रेम न हृदय समाए। लखन श्री रामचंद्र की जय। नगाड़े बजाकर और परम सुख प्राप्त करके अपने अपने लोगों को चले गए। वे एक दूसरे से श्री रामचंद्र जी का यश कहते जाते हैं, हृदय में प्रेम समाता नहीं है। सब विधि रस बहि समद नर नाहु, रहा हृदय भरपूर उछाहु। जहि निवास तहाँ पगुधारे, सहित बहुटियन कुंवरि निहारे। सब प्रकार से सबका प्रेम पूर्वक भली भांति आदर सत्कार कर लेने पर राजा दशरथ जी के हृदय में पूर्ण उत्साह आनंद भर गया। जहाँ निवास था वे वहां पधारे और बहुओं समेत उन्होंने कुमारों को देखा। लिए गोद करे मोद समेता, को कह सकाय भयो सुख जेता। बधु संभ्रम गोद बैठारी, बार बार ही हरस दुलारी। राजा ने आनंद सहित पुत्रों को गोद में ले लिया। उस समय राजा को जितना सुख हुआ उसे कौन कहता है। फिर पुत्र बधुओं को प्रेम सहित गोदी में बैठाकर बार बार हृदय में हर्षित होकर उन्होंने उनका दुलार किया। देखे समाज मुदित रनवासु, सबके और आनंद कियो बासु। कहो भूप जिम भयो विबाहु, सुनि सुनि हरस होत सब काहू। यह समाज देखकर रनिवास प्रसन्न हो गया। सबके हृदय में आनंद से निवास कर लिया। आनंद ने निवास कर लिया। तब राजा ने जिस तरह विवाह हुआ था वह सब कहा। उसे सुनकर सबने हर्ष माना। जनक राज गुणशील बड़ाई, प्रीत रीत संपदा सुहाई। बहुविधि भूप भाट जिम बरनी, रानी सब प्रमुदित सुन करनी। राजा जनक के गुणशील महत्व, प्रीति की रीति और सुहावनी संपत्ति का वर्णन राजा ने भाट की तरह बहुत प्रकार से किया। जनक जी की करनी सुनकर सब रानियां बहुत प्रसन्न हुईं। सुतन समेत नहाय नृप, बोले विप्र गुरु ज्ञात। भोजन कीन अनेक विधि, धरि पंच गए राति। लखन श्री रामचंद्र की जय। उमापति महादेव की जय। पवन सुत हनुमान की जय। गोसाई तुलसीदास की जय। बोल भाई सब संतन की जय।